Hi guys. So today we are going to study about Shadivati. Firstly, I would like to tell you that the purpose of this video is to get knowledge about some commonly used medicines for common diseases, right? So what we are going to study is Shadivati. Commonly हमने सुना ही है. तो here are some photos एंड यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग ब्रांड नेम्स के अंडर जो है वियोशादी वटी हमें यूजुअली पाई जाती हैं. अब जो मेन कंटेंट रहता है वियोशादी वटी का नाम से ही जैसे हम सोच सकते हैं, जैसे वियोशादी द्रव्य होंगे इसमें, जैसे सौंठ, मरीच, पिपली और चित्रक मूल हो गया, सफ़ेद जीरा हो गया, दालचीनी हो गया, तेज पत्र हो गया, छोटी इलायची. इस तरह के जो द्रव्य होते हैं आदि हम और भी द्रव्य इसमें पाए जाते हैं, तो इसमें कंटेंट्स मिलते हैं. अब मेन जो हमने बात करनी है वो ये है कि वियोशादी वटी जो है वो किस किस जो डिसीज़ के अंदर हम कॉमनली यूज़ कर सकते हैं. तो मेन इंडिकेशंस इसकी क्या है? तो जो मेन इंडिकेशन है वो है इसकी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स. मेनली जो प्राइमरी इंडिकेशन रहती है वियोशादी वटी की वो रहती है रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स. उसमें भी जो नॉर्मली हम जैसे नज़ला होता है, खांसी होती है, जुकाम होता है, उसके अंदर हम बहुत ही कॉमनली इसको जो है यूज़ किया जाता है. ठीक है. अब ये मेन करता क्या है? ये क्या करता है, जो नेज़ल म्यूकोसा, जो हमारी नेज़ल म्यूकोसा होती है उसके अंदर जो भी इन्फ्लेमेशन हो रखी होती है ये उसको कर देता है कम. उसको जब कम कर देगा तो उसके साथ जो भी हमारे खांसी जुकाम कोल्ड के जो सिम्टम्स होते हैं वो चले जाते हैं और हमें जो है आराम मिल जाता है. ठीक है. इसके अलावा ये नेज़ल वही उसी में आ जाता है, नेज़ल इन्फ्लेमेशन और डिस्चार्ज. किसी को बहुत ही ज़्यादा छींकें आ रही हैं, गला ख़राब है, इन ऑल दीज डिसीज़ेस हम जो है इसको वियोशादी वटी को इंडिकेट यानी इसकी इंडिकेशंस उसमें मिलती हैं, हम उसमें दे सकते हैं. ठीक है. इसके अलावा जो दूसरी इसकी कॉमनली इंडिकेशन है ये है डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स में. इसका डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स में क्या काम होता है ये देखते हैं. ये है भूख बढ़ाने का, ये हमारे एपेटाइट को बढ़ाने का काम करती है. एपेटाइट कैसे बढ़ती है? क्योंकि इसके अंदर जो द्रव्य पाए जाते हैं वो हमारे शरीर के अंदर प्रेजेंट अग्नि को बढ़ा देते हैं, जिससे हमें भूख लगने शुरू हो जाती है और हमारी जो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स हैं उनके अंदर इस वजह से जो है लाभ पहुंचता है. इसी तरह से इस मैकेनिज़्म को फॉलो करते हुए ये जैसे कॉन्स्टिपेशन हो गया, एनोरेक्सिया हो गया, हमारे जो यूजुअली जब जैसे लोगों को बोलते हैं हमें गैस बन रही है, उन इस तरह की जो डिसीज़ेज़ होती हैं उसके अंदर ये काफ़ी लाभकारी है. अब इससे आगे आता है कि ये जो मेडिसिन है हम किन किन लोगों में नहीं दे सकते हैं, कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या हैं और इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं. तो ये क्या करती है, ये जो है ये पित्त को बढ़ा देती है. संहिताओं में भी इस तरह का रेफरेंस मिलता है कि ये कफ और वात को हरने वाली होती है और पित्त को ये बढ़ाने वाली होती है. तो अगर कोई बंदा पित्त जैसी जो पित्तवर्धक व्याधियाँ जो होती हैं या पित्त से जो उत्पन्न हो रखी व्याधियाँ, पित्त के बढ़ने से उत्पन्न हो रखी व्याधियाँ होती हैं, उन जैसी व्याधियों के अंदर हमें इस दवाई को नहीं ही देना प्रेफर करना चाहिए. जैसे कि हो गया अगर कोई इंसान गैस्ट्राइटिस से सफ़र कर रहा है तो उसको ये अवॉइड करनी चाहिए. इसी तरह से आ जाता है साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकता है इसका. तो साइड इफ़ेक्ट हो सकता है यदि इसको किसी ने ज़्यादा मात्रा में खा लिया तो उसके अंदर जैसे पेट में जलन जैसे सिम्टम्स पाए जा सकते हैं. गैस्ट्राइटिस अगर ऑलरेडी पेशेंट उससे सफ़र कर रहा है तो ये बढ़ जाएगा. हार्ट बर्न, इरिटेशन, गैस्ट्रिक म्यूकोसा की इरिटेशन, इस तरह के जो सिम्टम्स हैं वो हमें महसूस हो सकते हैं अगर हम इसे ज़्यादा मात्रा में ले लेते हैं या फिर हम किसी इसकी जो प्रिस्क्रिप्शन है वो किसी डॉक्टर से नहीं लेते हैं. क्योंकि क्या होता है कि हम लोग अब जैसे हमें पता ही है आयुर्वेदा के अंदर
व्यक्ति की क्या प्रगति है, क्या दोष है, इस तरह की पूरी तरह से ओवरऑल परीक्षा करके हम कोई भी मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं। तो बिना डॉक्टर की सलाह से अगर कोई इंसान मेडिसिन ले सकता है, ले या ज़्यादा क्वांटिटी में ले तो उसको इस तरह के सिम्टम्स जो है महसूस करने पड़ सकते हैं। अब आता है इसकी डोज कितनी लेनी है। तो इसकी डोज जो है वो बताई गई है 5 से 10 ग्राम, यानी हम 2 टेबलेट भी ले सकते हैं। किसके साथ लेनी है? दूध के साथ भी ले सकते हैं, गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं, या ऐसे ही हम चूसने के लिए भी दे सकते हैं। तो ये रही इसकी डोज। इसके अलावा इस जो ये मेडिसिन है, इसके अंदर एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं, एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं। तो इन सब प्रॉपर्टीज़ के पाए जाने की वजह से हम जो वेयोश आदिवटी है इसको हम कॉमनली जो भी बैक्टीरियल डिसीज़ होती हैं, जैसे कोल्ड वगैरह हो गया, वायरल डिसीज़ हो गई है ना, कोल्ड वगैरह जिस तरह से बैक्टीरिया की वजह से जो भी है, इन सब के अंदर हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है देन प्लीज़ लाइक इट, राइट। और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम लगा है तो प्लीज़ हमें बताएं कमेंट बॉक्स में लिख के, ताकि हम उसे इम्प्रूव कर सकें नेक्स्ट टाइम के लिए। धन्यवाद देखने के लिए। थैंक यू वेरी मच।